अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। भाई विंडो एसी सर्विस करेंगे, आपको दिखाते हैं कैसे विंडो एसी सर्विस होगा। इसकी हालत देख लो आप, ठीक है, क्या हालत हुई पड़ी है इसकी। अभी हम आपको खोल के इसको फिर मैं दिखाता हूँ। ओके, लो जी, ये देखें, इसको हमने ओपन कर दिया, ऊपर से कवर, इसका हालत देखें अंदर से, ठीक है। ये देखें, बैक कंडेंसर बिल्कुल बंद है मिट्टी की वजह से। चाहिए तो अभी हम इसको मशीन लगा के इसको वॉश करते हैं, तो इंशाल्लाह ताला ज़बरदस्त इसका रिज़ल्ट आएगा। ये देखो किस्म का गंदा नीचे। देखिए कैसे निकल रही है। लो जी, चेक करो, बेहतरीन ओके कर दिया इसको। साफ है। लो जी, ये हमने जो है ना इसको ऑन कर दिया है, तो बड़ा ज़बरदस्त इसका जो है ना रिटर्न आना शुरू हो गई। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। तो ऐसे ही छोटी छोटी वीडियो देखने के लिए भाई हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।